गाइज, अगर आपने समुद्र में सिर्फ डक या बोट के पीछे वाटर का अजीबोगरीब पैटर्न देखा है तो आपने दो बातों को नोटिस किया होगा। पहले कि ये पैटर्न यानी कि वाटर वेव्स बिल्कुल भी सिंपल नहीं होती, काफी फैसिनेटिंग और फैदरी होती हैं। और दूसरा कि ये पैटर्न हर साइड और एंगल से बिल्कुल यूनिफॉर्म होती हैं। गाइज, ऐसा होता है फिजिक्स के फिनोमेना डिस्पर्सन की वजह से, जिसमें वाटर की वेवलेंथ अलग अलग स्पीड से ट्रैवल करती है और ऐसे ब्यूटीफुल पैटर्न को बनाती है। आपको अगर ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना एंड मिलते हैं आगे की वीडियो में स्क्रॉल करते करते।